आप लोगों के लिए मालदेव, बढ़िया आम है मालदेव। देखिए एक नंबर मालदेव है और साथ में है आपका ये लालमी, है ना। लालमी और मालदेव आम खाइए और मज़ा लीजिए। आगे फिर वीडियो दिखाते हैं। जा चुके हैं मंडी में और देख लो हमने ले लिया लालमी। और ये भैया है लालमी वाला, ये देख लीजिए। कहाँ से भैया? ये बाराबंकी का रहने वाला है, वहाँ से आया लालमी। ये मुजफ्फरपुर जिला का लालमी है भाई। हाँ आइए। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं?